दोस्तों आजकल का ये होम थिएटर जब हम लोग करंट में लगाए हैं तब ये साउंड आ रहा है। देखिए सीरीज में लगाने से भी ये लाइट का बल्ब जल रहा है थोड़ा थोड़ा। तो आइए खोल के देखते हैं इसका प्रॉब्लम क्या है। इसका ढक्कन अब खोल चुका है और इसको देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखिए ये जो डायोड है इसमें जंग लगा है, इसको ही खोल के सबसे पहले बदल देते हैं। तो इसको बदलने के बाद में हम लोग देखेंगे करंट लगा के। तो ये है डायोड खुल गया। तो इसको हम दूसरा लगाएंगे क्योंकि इसका एक पिन में जंग लगा हुआ था, ये मैं दूसरा लगा रहा हूँ। तो अभी ये दूसरा लगाने के बाद में हम लोग टेस्ट करके देखेंगे। जब करंट देते हैं तो ये तो चेंज कर दिया, उसके बाद में यहाँ पे देखिए ये आईसी सबसे ज़्यादा गर्म हो रहा है। ये भी ठंडा है, ये भी ठंडा है, ये भी ठंडा है। मतलब अभी इसको बदल के देखते हैं। ये देखिए TGA 2030। तो देखिए ये ख़राब था और इसको हम अभी नया लगाएंगे। इसका नया लगाने के बाद देखते हैं ये अच्छे से चलता है कि नहीं। दोस्तों मैं इसी तरह का वीडियो बनाता हूँ, आप लोगों को अगर सीखना है तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो अभी मैं आईसी लगा रहा हूँ, आईसी लग चुका है। तो इसका स्क्रू भी टाइट कर देता हूँ। ये तो लग चुका है, अभी करंट देके देखते हैं। लाइनिंग ये देखो अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे पहले तो लाइट जल रहा था लेकिन अभी लाइट नहीं जल रहा है, मतलब ये अभी ठीक है। तो इसको फिटिंग करके हम लोग एक बार बजा के देखेंगे। इसमें प्रॉब्लम था कि ये जो डायोड था ये हीट होने के बाद ये AC to DC कन्वर्ट नहीं कर रहा था, तो इसके कारण ये आईसी जल गया।